क्या आप भी बेरोजगार हैं और महीने के 30 से 40 हजार रुपए कमाना चाहते हैं? तो हाईटेक इंस्टीट्यूट लेके आया आपके लिए एक ऐसा कोर्स जिसे कर कर आप भी आसानी से 30 से 40 हजार रुपए आराम से कमा सकते हैं। वो कोर्स है एडवांस मोबाइल और लैपटॉप रिपेयरिंग कोर्स। सिर्फ 90 दिन का कोर्स है। तो इस दिवाली आप भी ज्वाइन करें हाईटेक इंस्टीट्यूट और बने सफल मोबाइल एंड लैपटॉप रिपेयरिंग इंजीनियर। तो यह दिवाली करियर बनाने वाली और मनचाहा पैसा कमाने वाली। अब इंतजार किस चीज का है? नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करें और पाए कोर्स के साथ दीपावली स्पेशल ऑफर। स्पेशल ऑफर जानने के लिए अभी कॉल करें।